जरा यहाँ ध्यान से देखिए, 4 लायन पेड़ की छांव में आराम कर रहे थे, तभी एक भैंस ने हमला किया। 3 लायन वहाँ से भाग गए, पर एक पेड़ के पीछे छुप गया। इसको लगा कि वो अकेला है और लगा कि भोजन तो अब रेडी है, लेकिन यही उसकी सबसे बड़ी भूल थी। तभी अकेले शेर को भैंसों ने चारों तरफ से घेर लिया और अपने सींगों से फुटबॉल की तरह आसमान में उछालना शुरू कर दिया। शेर जैसे ही उठने की कोशिश करता, दूसरी भैंस उसे जोरदार टक्कर मार देती। घंटों चले इस प्रहार से वह बुरी तरह जख्मी हो गया। अंत में लहूलुहान शेर अपनी जान बचाकर झाड़ियों में छिपने को मजबूर हो गया। एकता ने जंगल के राजा को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। बेचारे शेर के लिए एक लाइक तो बनता है।